हेलो गाइज, ये है अपना न्यू कीबोर्ड जो टाइपिंग के लिए बहुत अच्छा कीबोर्ड है। गेमिंग के लिए अलग कीबोर्ड आता है, ये टाइपिंग के लिए देखो बहुत शानदार कीबोर्ड है, जिसको हम यूएसबी की केबल के थ्रू कनेक्ट किया है, जो आप देख सकते हो। ये अपना लैपटॉप है।